अगर आपके घुटनों से या बड़े जॉइंट से कट कट की आवाज आ रही है, आई मीन टू से क्रेपिटस हो रहा है, तो ये वीडियो खास आपके लिए बना है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ क्या है मेन कारण इन कटकट के आने का। शुड वी बी मोर कंसर्न कि ये कटकट आवाज आना शुरू हो गई है, और इसके आयुर्वेदिक होम रेमेडीज। सो स्टे ट्यून। कटकट आवाज आने का मेन कारण होता है शरीर में वात का प्रकोप हो जाना। जी हाँ दोस्तों, अगर हमारे शरीर में वात का प्रकोप हो जाता है तो वो धातुओं को खाने लगता है, तो हमारे शरीर में आकाश महाभूत की उत्पत्ति ज्यादा होने लगती है। तो अगर हमारे शरीर में आकाश महाभूत यानी वैकेंट स्पेस बढ़ने लगता है तो ये कटकट आवाज आने शुरू हो जाती है। जस्ट टू से मोस्ट कॉमनेस्ट कटकट आवाज हमें घुटनों में से आने लगती है एज वी एज, बिकॉज हमारे जॉइंट्स हैं, सी ये ऊपर का जॉइंट है नीचे का, तो जैसे हम मूव करते हैं तो यहाँ एक गादी होती है जिसे हम साइनोवियल फ्लूइड बोलते हैं, वो गादी कम होने लगती है। तो वहां पे वो गादी के जगह पे आकाश महाभूत यानी वैकेंट प्लेस बनने लगता है। तो जब भी वो हुआ तो अब वो बोन एक बोन दूसरे बोन से टच हो रहे हैं, तो जो गादी होनी चाहिए थी वो ना होने की वजह से वहां पे आपको जैसे आप उठोगे बैठोगे तो ये मोशन फ्लेक्शन एक्सटेंशन होने की वजह से आपको ये कटकट आवाज आती है। इवन साइंस सेज कि स्पेशली जब हम फिंगर्स को फोड़ते हैं इस तरह से तो ये बबल्स होते हैं, जो बबल्स रिलीज होते हैं जिसकी वजह से आपको ये आवाज आती है, जो आपको ज्यादा नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे आपके जॉइंट्स का लैक्सिटी डेवलप होने लगता है, वहां पे माइनर लेवल पे डिस्प्लेसमेंट होने लगता है विच इज नॉट एडवाइजेबल। सो डोंट कीप ऑन डूइंग दिस कटकट आवाज फ्रीक्वेंटली। और जो घुटनों में से जो कटकट आवाज आ रही है उसके लिए आपको कुछ प्रिकॉशंस लेने चाहिए एंड आपको बताऊंगी कुछ होम रेमेडीज। द मोस्ट कॉमनेस्ट कॉज इज वात प्रकोप, जिसे मैंने बता चुकी हूँ। तो वात प्रकोप होने का मोस्ट कॉमन रीजन क्या है? ए, आप बहुत ही हेक्टिक लाइफ स्केड्यूल है आपकी, आप यहाँ भाग रहे हो वहां भाग रहे हो, एक जगह बैठ के खाना तक नहीं खा रहे हो, तो उसकी वजह से स्ट्रेस कैन एक्चुअली इंक्रीज अ लॉट ऑफ वात इन योर बॉडी। द सेकेंड थिंग इज खड़े रह के पानी पीना। जैसे हम आयुर्वेद में बोलते हैं कि आपको हमेशा बैठ के पानी पीना चाहिए, तो खड़े रह के पानी पीना इज ऑल्सो वन ऑफ द रीजन फॉर योर नी जॉइंट द बेसिकली वात प्रकोप करने का। सो इनडायरेक्टली आपकी नी जॉइंट उससे अफेक्ट होंगे। थर्ड मोर कॉमन थिंग, मोस्ट कॉमनेस्ट थिंग फॉर दिस इज नॉट अप्लाइंग ऑयल। जी हाँ, हम मुंबई जैसे फास्ट लाइफ में वी अवॉइड अप्लाइंग ऑयल, बट लेट मी टेल यू फ्रेंड्स कि पुराने जमाने में राजा महाराजा महारानी वो रोजमर्रे में तेल लगाते थे। यहाँ पे एक ट्रेडिशन सिर्फ नॉर्मली बच्चों को आफ्टर बर्थ 6 मंथ्स तक ऑयल लगाया जाता है एंड उसके बाद हम कहीं ना कहीं ऑयल लगाना भूल जाते हैं। तो जैसे मैं आपको बता चुकी हूँ कि साइनोवियल फ्लूइड की वजह से हमारा कटकट आवाज नहीं आता है, वो साइनोवियल फ्लूइड हमें बनाना है नेचुरली। वो कैसे बनेगा? जब हम अच्छे प्रमाण में उसे ऑयलिंग करेंगे। सो आपको क्या करना है, बाय डिफॉल्ट डेली नहाने से पहले आपको आपके पूरे शरीर में तेल लगाना है। इफ नॉट पॉसिबल टू अप्लाई ऑयल डेली, देन एटलीस्ट वंस इन अ वीक यू सी टू दैट कि आप तेल शरीर पे लगाए हैं, और ऑफ एंड ऑन एटलीस्ट वंस इन अ मंथ get a proper massage done from any of the authentic पंचकर्मा centers around you, so that आपके शरीर का वात शमन रहे, कम रहे एंड आपके जॉइंट्स बहुत हेल्दी रह पाए। इस प्रोसीजर से आपका श्लेष्मक कफ, जो जॉइंट्स में जो श्लेष्मक कफ रहता है वो इम्प्रूव होगा, साइनोवियल फ्लूइड इम्प्रूव रहेगा, वात कंट्रोल में रहेगा, तो आपका जो डिटोरेशन है वो कहीं ना कहीं हम कंट्रोल कर सकेंगे। नेक्स्ट और एक कॉमन कारण है ये वात प्रकोप होने का। आयुर्वेद में बोलते हैं वेगा न धारयेत, 13 तरह के वेग होते हैं, यानी अर्जीज होते हैं जो हमें रोकने नहीं चाहिए। द मोस्ट कॉमन अर्ज जो हम रोकते हैं वो है मल मूत्र का, यानी आपको टॉयलेट जाना है, वांट टू यूज वॉशरूम, बट आप मीटिंग में हो, कहीं बाहर हो, तो यू टेंड टू होल्ड दैट अर्ज। उसकी वजह से भी वात प्रकोप होता है, जिसके कारण आपके जॉइंट्स में से ये कट कट साउंड, ऑस्टियोआर्थराइटिस जैसे प्रॉब्लम्स इरप्ट होते हैं।
तो आपको क्या करना है, जब भी आपको किसी भी तरह का अर्ज वेग आता है तो उसका निवारण, उसको आपको इमीडिएटली यू हैव टू ईज इट आउट। अब हम बात करेंगे कि हमें क्या खाना चाहिए कि इस प्रकार की तकलीफें हो रही है। तो सबसे मोस्ट इम्पॉर्टेंट आई वुड एडवाइज इज ईटिंग घी। यस फ्रेंड्स, ईटिंग 1 teaspoon of cow ghee is must for everyone who intends to have a good bone and overall health. So ये आपको घी आपके डाइट में रखना ही है। दूसरा मोस्ट इम्पॉर्टेंट जो एक मिथ है कि अगर आपने बहुत सारा सैलेड्स खाया, रॉ फूड खाया, कच्चे चने खाए, स्प्राउटेड खाया, तो आपका बोन एंड मसल हेल्थ अच्छा रहता है। जी नहीं दोस्तों, अकॉर्डिंग टू आयुर्वेदा अगर हम ज्यादा कच्ची चीजें खाते हैं तो उससे आपका वात प्रकोप हो सकता है। और जैसे हमने बताया कि अगर वात प्रकोप होगा तो ये जॉइंट में आपके पेन और प्रॉब्लम्स अराइज हो सकते हैं। सो यू अवॉइड हैविंग लॉट्स ऑफ सैलेड्स एंड कच्ची सब्जियां जैसे कच्चा चना, कच्चा मूंग आपको नहीं खाना है। सी टू दैट कि वो बॉइल्ड हो, सॉटे हो, देन यू कैन कंज्यूम, सो दैट आपकी अग्नि, आपका डाइजेस्टिव फायर उसे अच्छे से डाइजेस्ट कर सके एंड उसके अंदर के न्यूट्रिएंट्स आप प्रॉपरली एसिमिलेट कर सके। थर्ड टिप आई वुड से एक अर्जुन शीर पाक प्रोसीजर है, मैं आपसे शेयर करूंगी, वो आपको बना के पीना है अगर बहुत ज्यादा आपके जॉइंट्स में से आवाज आ रही है तो। कैसे बनाते हैं, आपको लेना है 1 चमचा अर्जुन पाउडर जो इजिली अवेलेबल है मार्केट में। अर्जुन टी करके भी मार्केट में अवेलेबल हो चुका है। इंस्टेड ऑफ पाउडर आई मोर प्रेफर भरड़ यानी कोर्सली पाउडर अर्जुन 1 टीस्पून। आपको लेना है 1 कप मिल्क, 1 कप वाटर, उसे बॉईल कीजिए जब तक 1 कप मिल्क नहीं रह जाता है, स्ट्रेन कीजिए एंड यू नीड टू हैव दिस 1 कप मिल्क ट्वाइस इन अ डे फॉर एटलीस्ट 1 मंथ। नेक्स्ट आप क्या कर सकते हैं, इवन मेथी सीड्स वर्क वंडर्स फॉर योर जॉइंट बिकॉज से एक बेसिक थंब रूल बता देती हूँ, जिस भी चीज में आपको चिकास दिखेगा, स्लाइमीनेस दिखेगा, वो आपके जॉइंट्स के लिए बहुत अच्छा रहने वाला है। क्योंकि ऐसे साइनोवियल फ्लूइड एक प्रकार का गादी है, एक प्रकार का स्लाइम है, एक प्रकार का कॉफ है, वो बढ़ेगा तो अपने आप कट आवाज आना बंद हो जाएगा। तो उसमें अगर आप मेथी सीड सोक करते हो तो यू विल सी कि वो एक स्लाइमीनेस क्रिएट करता है। इट मीन्स वो आपके शरीर में भी वैसा अच्छा वाले जॉइंट्स के बीच में स्लाइमीनेस क्रिएट करेगा। तो एक सिंपल वे है मेथी सीड कंज्यूम करने का। आपको क्या करना है, एक गेहूं के दाने जितना चूना लेना है। हाँ दोस्तों, चूना जो हम पान में लगा के खाते हैं, दैट इज वन ऑफ द बेस्ट सोर्स ऑफ कैल्शियम। तो आप उस चूने के पानी में एक गेहूं के दाने जितना चूना लेंगे, 1 कप पानी में उसे डिसॉल्व करना है और उसमें ½ टीस्पून मेथी सीड सोक करना है। और ये मेथी सीड आपको सुबह भूखे पेट और लंच के जस्ट पहले आप इसे कंज्यूम करें। लाइक ½ टीस्पून सोक करने से वो 1 टीस्पून हो जाएगा। सो 1 टीस्पून में से आप ½ टीस्पून अर्ली मॉर्निंग बिफोर ब्रेकफास्ट एंड ½ टीस्पून बिफोर लंच आप ले सकते हैं। नेक्स्ट most important, one more thing to be added in your diet if you want to have this anti-aging effect is coconut water with coconut। जी हाँ, जो कोकोनट की पतली मलाई होती है वो आपके जॉइंट में बहुत अच्छा काम करता है। तो आपको ऑलमोस्ट हफ्ते में 2 से 3 बार पतली मलाई वाला नारियल, आपने नारियल पानी पीना चाहिए एंड उसके बाद आपको पतली मलाई भी खानी चाहिए ताकि आपके जॉइंट्स और आपका रस धातु ओवरऑल नरिश हो सके। एंड अगर आपके जॉइंट्स में स्वेलिंग रहती है तो आप खाने के बाद गुड़ अदरक योग यानी इतना सा टुकड़ा गुड़ और इतना सा टुकड़ा अदरक को ग्रेट करके उसके छोटे छोटे बॉल्स बना के रख लें और वो एक बॉल आपको खाना खाने के बाद लेना है, जिससे आपके जॉइंट्स की स्वेलिंग कम हो जाएगी एंड यू विल फील मच लाइटर इन योर जॉइंट्स। सो आज के लिए इतना ही। आई होप today's video was informative to you. See you soon with more such videos. Till then, bye and take care.